Assalamu alaikum students. I hope you all are fine. Today is a lecture number 3 on unit number 5, Kingdom Animalia. Students, in our previous video we discussed the vertebrates group, the reptiles and amphibians. Now today we will discuss birds. Students, आपने देखा होगा कि अल्लाह की जो क्रिएशन है उसमें कुछ के बीक्स और फीदर्स होते हैं. वो क्या होते हैं? बर्ड्स होते हैं. क्या होते हैं? बर्ड्स. जिन भी क्रिएचर के बीक्स या फीदर्स मौजूद होते हैं वो क्या कहलाते हैं? बर्ड्स कहलाते हैं. बर्ड्स वार्म ब्लडेड वर्टिब्रेट्स हैं. बर्ड्स क्या हैं? वार्म ब्लडेड वर्टिब्रेट्स हैं. उनकी बॉडी में ये एबिलिटी मौजूद होती है कि वो अपने टेम्परेचर को रेगुलेट कर सके अकॉर्डिंग टू द इन्वायरमेंट. बर्ड्स की जो बोन्स होती हैं उसमें होल्स होते हैं, होलो होती है, ताकि उनकी जो बॉडी होती है वो लाइट रहे और उन्हें हेल्प हो सके किसमें? उड़ने में, फ्लाई करने में. ओके. कुछ बर्ड्स जैसे कि कीवी और ऑस्ट्रिच फ्लाई नहीं कर सकते. वो क्या करते हैं? वो बहुत तेज़ दौड़ते हैं. क्या करते हैं? वो रन करते हैं. टू गेट अवे फ्रॉम प्रेडेटर्स मीन्स जिनसे उन्हें डर होता है उनसे वो दूर भागते हैं, रन करते हैं. ओके. तो इसीलिए वो जाने जाते हैं किस नाम से? रनिंग बर्ड्स के नाम से. बर्ड्स एग्स ले करते हैं. बर्ड्स ले एग्स. उनके जो एग्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा हार्ड शेल्स के होते हैं और वो अपने एग्स को नेस्ट में रखते हैं. किस में रखते हैं? नेस्ट में. कुछ पानी में भी रहते हैं और कुछ लैंड पर भी रहते हैं, जैसे कि डक्स और गीज़. आपने देखा होगा अक्सर डक्स जो होती हैं वो पानी में भी रहती हैं और लैंड पे भी. ओके. ये ब्रीथ सांस लेते हैं लंग्स के ज़रिए. किसके ज़रिए सांस लेते हैं? लंग्स के ज़रिए. इनकी जो एग्जांपल है वो है चिकन्स, पिजन्स, ऑल्स एट्सेट्रा. स्टूडेंट्स, क्या आप जानते हैं कि हमिंग बर्ड एक ऐसा बर्ड है जो हर डायरेक्शन में फ्लाई कर सकता है. ओके. अब हम बात करेंगे 5th ग्रुप की. ये 5th ग्रुप है वर्टिब्रेट्स का. ओके. जो है मैमल्स. अगर आपने देखा होगा अपनी स्किन पे, अगर आप अपने हैंड्स की स्किन देखें तो वहाँ पर टाइनी हेयर्स पाए जाते हैं. क्या पाए जाते हैं? टाइनी हेयर्स. तो हर मैमल के पास, हर मैमल की स्किन पे क्या होते हैं? हेयर्स होते हैं. ओके. मैमल्स जो होते हैं वो वार्म ब्लडेड वर्टिब्रेट्स होते हैं, जैसे कि हम या और कोई मैमल्स हैं. मोस्ट ऑफ द मैमल्स ज़मीन पर रहते हैं, खुश्की पर रहते हैं, लेकिन कुछ पानी में भी रहते हैं, जैसे कि डॉल्फिन्स एंड वेल्स. ये जो मैमल्स लंग्स के ज़रिए ब्रीथ करते हैं. किसके ज़रिए ब्रीथ करते हैं? लंग्स के ज़रिए. इनके जो यंग्स होते हैं ये जनरली डेवलप इन द मदर्स वॉर्म. इनके जो यंग वंस होते हैं, इनके जो बेबीज़ होते हैं वो कहाँ डेवलप कर रहे होते हैं? मदर्स वॉर्म में. और मदर जो है वो फीड करवाती है अपने बेबीज़ को क्या? मिल्क. ओके. एग्जांपल्स क्या हैं? हॉर्स, काउ, लॉइन etc. Students, it's all about the groups of vertebrates. I hope that you all have understood about all the groups of vertebrates. Thank you.